लास्ट वीक रिया को खांसी हो गई। मैंने उसे कफ सिरप दिया। आप यकीन नहीं करोगे, खांसी का तो पता नहीं, लेकिन रिया एग्जाम में सो गई। तो जब सुमित को खांसी हुई, आई स्विच टू हनी टस्ट। आयुर्वेदिक है, सेफ है, ये तो जानती थी, लेकिन इतना असरदार। डाबर हनी टस्ट में है हनी के साथ बनफशा और मुलेठी की आयुर्वेदिक शक्ति, जो है खांसी पर जितनी असरदार उतनी ही सुरक्षित। छोटे हो या बड़े, खांसी में हनी टस्ट से क्यों? ये सवाल आप मुझसे नहीं, अपने आप से पूछिए।